अगर आपकी टाइपिंग की स्पीड नहीं बढ़ रही तो आप दुरुस्त जगह पर आए हैं। मैं आपको ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिस पर अमल करके आपकी टाइपिंग स्पीड हमेशा के लिए बढ़ जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले अब सबसे गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और हो सके तो अपने दोस्तों को इस वीडियो का लिंक भी शेयर करें। सबसे पहले आपके पास टाइपिंग के पैराग्राफ्स होने चाहिए। हर कंप्यूटर पर नोटपैड या टेक्स्ट डॉक्यूमेंट होता है। राइट क्लिक करके न्यू में जाकर आप टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बना लें। इस पर अपने नीचे से देखकर टाइपिंग करनी है 10 मिनट या 15 मिनट का टाइमर लगाकर। फिर वही पैराग्राफ जब आप टाइप कर लेंगे नोटपैड पर उसको MS वर्ड पर कॉपी पेस्ट कर लें और देखें कि कितनी रीड लाइंस आई हैं। कोशिश करें कि आपकी रीड लाइंस यानी गलतियां कम से कम हों। फिर वही पैराग्राफ अपने दुरुस्त करके नोटपैड पर लाकर कॉपी पेस्ट कर लें और कहीं पर सेव कर लें और अपने टाइपिंग ट्यूटर या टाइपिंग मास्टर जो भी आपने इंस्टॉल किया हो अलिफ है इसमें ऐड कर दें। ऐड करने के बाद वो पैराग्राफ अपने 10 मिनट का टाइमर लगाकर उस पर मशक करना शुरू कर दें। फिर बाद में 5 मिनट का टाइमर लगाकर टाइपिंग करें और देखें कि आपकी एक्यूरेसी और नेट स्पीड और ग्रास स्पीड कितनी निकल रही है। एक्यूरेसी हमेशा 99 होनी चाहिए और स्पीड अपने आहिस्ता आहिस्ता बढ़ानी है। अगर आप बिगनर हैं तो आपकी स्पीड आहिस्ता आहिस्ता ही बढ़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी टाइपिंग स्पीड जल्दी से जल्दी बढ़ जाए तो अपने 9 मुंदरजा झेल बातों पर अमल करना। बैक स्पेस ज्यादा इस्तेमाल नहीं करनी। लॉन्ग वर्ड्स को बोलकर टाइप करें। अपनी होम रू, लोअर रू और अपर रू पर हाथों का कंट्रोल रखें। दिन में कम से कम 2 या 3 बार अपने 2 घंटे मेरे बताए गए उसूलों पर अमल करके टाइपिंग करनी है। कमजोर वर्ड्स की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें। ज्यादा बार टाइपिंग करने से चिड़चिड़ापन आ जाता है तो टाइपिंग में वक्फा ले आएं। बहुत ही जरूरी बात यह है कि अपने टाइपिंग किसी की मौजूदगी में करनी है ताकि आप प्रेशर हैंडल कर सकें, क्योंकि टेस्ट में आप पर प्रेशर पड़ने पर आप कंफ्यूज हो सकते हैं और आपकी उंगलियां कांप सकती हैं। आपके पास कम से कम 3 से 4 कीबोर्ड्स होने चाहिए। रोजाना नए कीबोर्ड पर आप टाइपिंग करें। टाइपिंग कम से कम 15 मिनट करें, फिर 10 मिनट करें, फिर 5 मिनट करें। ऐसा करने से आपका स्टेमिना बढ़ेगा। अगर फिर भी आपको टाइपिंग में कोई मसला हो तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। दुआओं में जरूर याद रखिएगा।